म के मसा अगर कोई आदमी बीमार है और वजू करता है तो उसकी बीमारी यकीनन बढ़ जाएगी या उसकी सेहत में तखीर होगी तो ऐसी सूरत में वो तम कर सकता है या पानी पर कुदरत नहीं पानी है नहीं और एक मील के अंदर अंदर पानी मुयसर नहीं है तो ऐसी सूरत में भी तयन कर सकता है या उसे नहाने की हाजत है गसल की हाजत है और उसका जिसम आधे से ज़्यादा जख्मी है तो ऐसी सूरत में भी तयन कर सकता है अगर किसी शख्स को नहाना भी है शरान नापाक है और वजू भी करना है और उसका जिसम आधे से ज़्यादा ज़ख्मी है तो ऐसी सूरत में वो तम करेगा और ये तयम उसका नहाने के लिए भी हो जाएगा और वज़ू के लिए भी हो जाएगा यानी एक ही तयम कर लेगा इससे वो पाक भी हो जाएगा और बावजु भी हो जाएगा फिर अगर कोई ऐसी चीज़ पेश आ गई जिससे उसका वजू टूट जाता है तो इससे सिर्फ इसके वजू का तम टूटेगा गसल का, का तय्म बरकरार रहेगा तय्म जिन चीज़ों से वजू टूट जाता है उन चीज़ों से तयम टूट जाएगा लेकिन वो जो वज़ू के लिए किए हैं जो गसल के लिए किए हैं वो उसी से टूटेगा जिससे गसल टूटता है और अगर कोई आदमी पानी पर कादिर नहीं था और उसको पानी मिल गया तो ऐसी सूरत में अगर वो नमाज पढ़ रहा है और पानी मिल गया उसको पानी नज़र आ गया तो अब वो नमाज़ तोड़ दे और वजू करे वजू करके फिर दोबारा नमाज पढ़े तयम करने का तरीका यह है कि सबसे पहले तो आदमी नियत कर ले कि मैं पाक होना चाहता हूँ उसके बाद अपने दोनों हाथों को अपने दोनों हाथों को उंगलियाँ खुली रखे इस तरह से जमीन पर मार दे और इसकी सुन्नत तरीका ये है कि अपने हाथों को पहले आगे ले जाए फिर पीछे ले आए और फिर दोनों हाथों को इस तरह से झाड़ दे फूंक ना मारे अगर जैसे मट्टी ज्यादा लगी हो तो इस तरह से झाड़ दे फूंक ना मारे और फिर अपने दोनों हाथों को अपने पूरे चेहरे पर अच्छे तरीके से फेर ले और दूसरा फिर एक दफ़ा मारे नीचे ज़मीन पर और अपने दाएं हाथ को यहाँ से यूं शुरू करके यूं और ये इस तरह से ये ये उसका तयम हो गया तो इससे इससे अब वो पाक हो गया अगर उसको महीना भर पानी मैसर नहीं आया या महीना भर बीमार है तब भी वो महीना भर तयम करता रहे और जहन में बिल्कुल ये बात न लाए कि मुझे शायद वो पाकि हासिल नहीं हुई जो वसु से हासिल होनी थी नहीं जो वजू से पाकी हासिल होने की वो वही पाकी अल्लाह ने इसे तय्म से दे दी और ये तय्म इस उम्मत की खासियत है पहली किसी उम्मत के लिए तय्म मशरू नहीं था यानी इसकी इजाज़त नहीं थी आप के सदका से अल्लाह ने इस उम्मत के लिए ये इजाज़त दी है कि अगर पानी कहीं ना मिले और हम ऐसी जगह पर हैं तो हम तय्म कर सकते हैं तय्म जो है वो मट्टी पर होता है या पत्थर पर मुल्तानी मट्टी इन चीज़ों पर तय्म होता है लेकिन अगर हम घर में देखते हैं कोई कोई चीज़ पड़ी हुई है जैसे शीशा पड़ा हुआ है या कोई और चीज़ पड़ी है और उसमें हमें गर्द नज़र आ रही है मट्टी पड़ी हुई नज़र आ रही है कभी हम देखते हैं कि यूँ उंगली करके खींचें तो निशान आ जाता है तो ऐसी सूरत में उस पर भी तयम हो जाएगा वरना वैसे कपड़े पर या लकड़ी पर और शीशे पर इन चीज़ों पर तयम नहीं होता मट्टी की जिनत से जो चीज़ें हैं उन पर तयम हो जाता है अल्लाह ताला समझने की अमल करने की तौफीक अता फरमा। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वलाक़िबतुल् मुफ्ताक़ी। वस्सलातु वस्सलामू अला सय्यिदिल् मुर्सलीन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिनि नबीयिल उमी वला आलिही व असहाबी व बारिक व सल्ली अला। रब्बिग़फ़िर वरहम वन्तअ रहमानुर रहीम। अय अल्ला अपने क्रम से हमारी इस नमाज को ज़िंदगी भर की पहली तमाम नमाज़ों को दीगर तमाम आमाल सुलह को अपनी बारगाह में आला दर्जे में कबूल फरमा कमी को तहनों को मुआफ़ फरमा अल्लाह हमारे रोज़ों को हमारी तरावी को तिलावत को सदका और ख़ैरत को तमाम आमाल सुलह को अपनी बारगाह में अली दर्जे में कबूल फरमा ए इस एल्ला मुबारक की सही मानों में क़दरदानी की तोफ़ी फरमा, ताफ़रमा अल्लाह इसम मुबारक के एक एक लम्हे को इबादात में जिक्रजगार में तिलावत में नवाफिल में लगाने की तोफ़ी का ताफ़रमा इस इसम मुबारक में और फिर पूरी ज़िंदगी हर किस्म के गुनाह से हमारी हिफाजत फरमा या लाक मुबारक में आपकी तरफ से सुबह शाम रात दिन में लाखों करोड़ों इंसानों की मकफरत के फ़ैसले होते हैं एल्ला उनमें हम सब को शामिल फरमा हमारे वालदे हमारे इस हमारे मशाइ पूरी उम्मत को शामिल फरमा पूरी उम्मत की मफफ़रत के हिदायत के निजात और आफियत के फ़ैसले फरमा एल्ला अपने कर्म से अपनी रहमत से इस माह मुबारक की बरकत से हमें पूरा साल पांचों नमाजें मस्जिद में जमात के साथ तकबीर उला के साथ पढ़ते रहने की तोहफे का ताफरमा ख़ास तौर पर यापाक जो हमसे फजर की नमाज में सुस्ती काहली और गफलत होती है ऐ अल्लाह। इस मुबारक माह की बरकत से या लपाक इस सुस्ती को हमसे दूर फरमा और हमें नहायत हिम्मत के साथ व शौक़ के साथ रमज़ान की तरह बकिया दिनों में भी या लपाक फजर की नमाज का एहतमाम नसीब फरमा अः अल्लाह हम सब से राजी हो जाइए हम सब को अपने नेक और महबूब बंदों में शामिल फरमा दीजिए सुबहान रब्बिल अम्मा वसलामारसरीन والحمد لله رب العالمين برحمتك يا ارحم الراحمين